हाय व्यूअर्स, आज आपके लिए लेके आए हैं इन्विटी का मदरबोर्ड जिसकी रेजिस्टेंसें जो सप्लाई वाली रेजिस्टेंस हैं वो बिल्कुल ही ब्लास्ट हो चुकी है। और उस जगह पे वो देखें ब्लैक ब्लैक सा हिस्सा जल चुका है, सारा हिस्सा जल गया था। आज हम इसको रिपेयर कराएंगे और आप लोगों को बताएंगे इसको कैसे। अगर आपके पास रेजिस्टेंस नहीं है तो इसको क्या लगा के हम सप्लाई ऑन कर सकते हैं और अच्छा यानी कि इससे काम पहले जैसा ले सकते हैं। ये मेरे पास आया था, ये बहुत जला हुआ था। बाकी ये हमने इसको लगाया है 65 वाट का एलिमेंट जो कि अच्छा काम करता है। इस पे हम इस पे एलिमेंट लगा के अच्छी तरह सोल्डर कर देंगे। यह इन्वर्टर का मदरबोर्ड है जो जिस पे मॉड्यूल वगैरह लगा होता है, जिस पे सप्लाई होती है। ये अच्छा तरीका है कि इसको हम एलिमेंट लगा कर अपना काम चला सकते हैं। बहुत ही अच्छा काम करेगा, कोई मुश्किल नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं दोबारा आएगी। इससे पहले भी हमने कईयों को लगाया पर हम वीडियो नहीं बना सके, इसलिए आप दोस्तों को दिखाने के लिए ये वीडियो बना रहे हैं। बहुत ही अच्छा वर्क करता है ये, ताकि जो मैकेनिक हज़रात या इंजीनियर हज़रात मुश्किल पेश आती वो रेजिस्टेंस से नहीं मिलती, फिल फोर वो रेजिस्टेंस से नहीं मिलती, तो हम इसको अच्छे तरीके से एलिमेंट लगा कर इसको काम कर सकते हैं और काम ले सकते हैं।